वेलकम फ्रेंड्स टू माय चैनल। आज हम इंस्टॉल करेंगे अपने लैपटॉप में क्रूशियल की BX500 SSD। ये 480 GB की SSD है, 2.5 इंच की है, देख सकते हैं आप। तो ये अमेज़ोन पे काफ़ी सस्ते में मिल गई थी, जो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल था। ओनली 2350 की है ये। तो MRP की 6000 के अराउंड है, लेकिन काफ़ी सस्ते में पड़ी है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए पहले हम लैपटॉप खोलेंगे अपना। ये रहा हमारा लैपटॉप। तो इसको मैं खोलता हूँ पहले, तो फिर इंस्टॉल करते हैं। फ्रेंड्स, ये है साटा स्लॉट, देख सकते हैं आप। ये स्लॉट जहाँ मैच कर रहा है इससे, तो साटा स्लॉट होना ज़रूरी है। और आपको कैपेसिटी पता होना चाहिए कितने तक जा सकती है। इसकी 2 TB तक थी, तो ये 500 GB की है। फ्रेंड्स, ये मेरी पुरानी HDD है जो ख़राब हो गई थी, तो इसलिए JC में फिट थी। जो भी साटा इंटरफेस है, तो उसकी जगह पर मैंने NVMe SSD लगाई थी, देख सकते हैं वहाँ पर क्रूशियल की। तो फिलहाल मैं और स्टोरेज चाहता हूँ, इसलिए मैं ये साटा SSD भी लगाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले इसका केस उतार लेना है। ये केस देख सकते हैं आप, तो ये उतार लेना है। तो फ्रेंड्स, इसको केस में मैंने फिट कर दिया है। तो अब यहाँ पर अटैच करना बाकी है, तो हम अटैच कर देते हैं अभी फटाफट से। तो ये साटा स्लॉट है, तो हमने इसको जहाँ अटैच करना है इसके साथ ध्यान से, ज़्यादा आराम से करना है। जो केबल है वो ज़्यादा जोर से नहीं खींचनी। तो ये देख सकते हैं, ये फिक्स हो गया है। तो अभी हम इसको फिक्स स्क्रू लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये फिक्स हो गई है। तो अभी हमें कोई ज़्यादा काम नहीं है, बस इस शटर को बंद करना है और टेस्ट कर देख लेना है कि ये ऑन होता है लैपटॉप में नहीं। ये देख सकते हैं डिस्क 1 शो हो रहा है, यहाँ पर अनएलोकेटेड है, इसको एलोकेट करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, मैंने 2 ड्राइव्स बना दी हैं, जो बेस्ट एंड मिस्क एंड अभी भी फ्री स्पेस है 300 GB। तो मैं इसका बाद में यूज़ कर लूँगा। तो आई होप यू लाइक द वीडियो, शेयर इट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल।